तो हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग। आज हम लेके आए हैं पिनाका फायरवर्क का 50 क्रैकलिंग शॉट। ये हम लेके आए थे गाइस कुराली से, क्योंकि इस बार दिल्ली में पटाखे बहुत महंगे थे। ये 50 शॉट है, ये हमको 500 रुपये का पड़ा था और बहुत ही लो क्वालिटी है। हमने इसकी दिवाली में टेस्टिंग भी की थी और हमने इसकी एक वीडियो डाल भी रखी है। बहुत लाइट क्रैकलिंग है इसकी, और आप चाहे तो इसको कभी मत लेना, क्योंकि इतना कुछ खास है नहीं। ठीक है, पैसा बर्बाद है। ये हमको 500 रुपये का पड़ा था, क्योंकि दिल्ली में इस बार यही ये क्रैकलिंग शॉट हमको 1200 से 1300 रुपये का मिल रहा था, तो हम इसको कुराली से लेके आए थे। अगर आपको उसकी दोबारा टेस्टिंग वीडियो देखनी है तो आप कमेंट करना, हम इसकी आपको टेस्टिंग वीडियो ज़रूर दिखाएंगे। और आपके यहाँ ये कितने का है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। धन्यवाद।